क्या आपके डिवाइस को मरम्मत की जरूरत है? हम मुफ्त निदान देते हैं। कोई फोन या यात्रा नहीं, आपके दरवाजे से उठाते हैं और वापस लाते हैं। मरम्मत से पहले मूल्य उद्धरण भेजते हैं और आपकी स्वीकृति के बाद ही आगे बढ़ते हैं। सरल, पारदर्शी और पेशेवर। विवरण में लिंक है। Dyson AM07 को साफ करना एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है जो न केवल इसके प्रदर्शन को बनाए रखने में मदद करती है बल्कि इसकी आयु को भी बढ़ाती है। यहाँ हम आपको चरण दर चरण मार्गदर्शन देंगे। सुरक्षा पहले। सबसे पहले डिवाइस को पावर सोर्स से अनप्लग करें। यह सुनिश्चित करना आवश्यक है कि डिवाइस पूरी तरह से बंद हो जाए ताकि आप सुरक्षित रूप से सफाई कर सकें। बाहरी सफाई। एक नम कपड़े का उपयोग करें और डिवाइस के बाहरी हिस्से को अच्छे से साफ करें। इससे धूल और गंदगी हट जाएगी और डिवाइस का लुक बेहतर होगा। आंतरिक सफाई के लिए तैयार करें। डिवाइस के निचले हिस्से में एक स्क्रू होता है। इसे एक स्क्रू ड्राइवर से खोलें। ध्यान दें कि स्क्रू को कहीं सुरक्षित जगह पर रखें ताकि सफाई के बाद इसे वापस लगा सकें। आंतरिक भागों की सफाई। डिवाइस को खोलने के बाद आप आंतरिक पंखे और अन्य भागों को देख सकेंगे। एक सौम्य ब्रश या वैक्यूम क्लीनर का उपयोग करें ताकि आप धूल और गंदगी को हटा सकें। यह पंखे के प्रदर्शन को बेहतर बनाने में मदद करेगा। फिल्टर की जांच। Dyson AM07 में एक एंटीमाइक्रोबियल फिल्टर होता है। इसे भी चेक करें और अगर यह गंदा है तो इसे गर्म पानी और साबुन से धो लें। सुनिश्चित करें कि यह पूरी तरह से सूख जाए। सभी भागों को वापस लगाना। जब आप सफाई पूरी कर लें तो सभी भागों को सही से वापस लगाएं। स्क्रू को मजबूती से कसें ताकि डिवाइस पुनः स्थिर रहे। परीक्षण करें। डिवाइस को फिर से पावर सोर्स से कनेक्ट करें और चालू करें। यह सुनिश्चित करें कि डिवाइस सही तरीके से काम कर रहा है। यदि आपको किसी भी समस्या का सामना करना पड़ता है तो हमारी मुफ्त निदान सेवा का लाभ उठाएं। आप हमें कॉल कर सकते हैं या हमारी वेबसाइट पर जाकर सीधे सहायता प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपके पास मरम्मत की आवश्यकता है तो हम घर पर पिकअप सेवा प्रदान करते हैं। हमारे तकनीशियन आपके डिवाइस को सुरक्षित तरीके से ले जाएंगे और आपके घर पर ही मरम्मत से पहले मूल्य उद्धरण प्रदान करेंगे। क्या आपके डिवाइस को मरम्मत की जरूरत है? हम मुफ्त निदान देते हैं। कोई फोन या यात्रा नहीं, आपके दरवाजे से उठाते हैं और वापस लाते हैं। मरम्मत से पहले मूल्य उद्धरण भेजते हैं और आपकी स्वीकृति के बाद ही आगे बढ़ते हैं। सरल, पारदर्शी और पेशेवर। विवरण में लिंक है।